अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल मॉन्टेसरी लर्न विद फन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। हम वक्त ज़ाया किए बगैर अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। कौन सा लेटर है हमारा? चले जी, फोल्ड योर आर्म्स। Fold your arms. Yes, fold your arms like this. Very nice. Sensitize my hand. Put my hand here and show me your two finger and trace it. Fold your arms. Fold your arms. Trace करो. Sensitize your hand. चले. Sensitize कर. No baby. हाँ जी, नीचे लेके आए. आराम से. क्या है ये? नीचे लेके जाए, नीचे लेके जाए. Yes. क्या है ये? बस ऐसे बताएं. क्या है ये? वेरी गुड. दोबारा से बताएं. क्या है ये? ऐसे ऐसे करते हैं ट्रेस. यहाँ से स्टार्ट फ्रॉम हेयर. मम्मा कैसे ट्रेस करती है? वाली देखता नहीं है. क्या है ये? चलो अब फोन करने वाला है. हमने 20 काम. पहले इसको ट्रेस करो. हमने 20 काम. यहाँ से स्टार्ट फ्रॉम हेयर. हमने 20 काम बनी. चलो अब यहाँ पे हम एक्टिविटी करेंगे. हमने 20 काम बनी है. यस, चले स्टार्ट करें. लिखे ऊपर से स्टार्ट फ्रॉम हेयर. क्या है ये? फिश. वो फिश. वो फिश. वो फिश. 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 वो फिश. ओके. इसका एक्शन क्या है? आराम से करो ना मम्मा, आराम से करिए. वेरी गुड. चलो वलीउल्ला कल लिखो इसके अंदर. पर्पल. पर्पल है. चलो जल्दी से लिखो. हाँ. कैसे पकड़ते हैं पेंसिल? हर बार बताना पड़ता है. हाँ जी करो ना. ये ऐसे है. मामा लाइन नहीं लगवाती. नीचे तक लेके आओ इसको, यहाँ तक. हाँ वेरी नाइस. दोबारा करो. वेरी नाइस. वेरी नाइस. चलो अब कलर करेंगे. वाओ. इट्स अ बिग प्लान. इट्स अ बिग कलर. चलो दिखाओ. अपना हाथ लेके आओ. फिश बनाए. Let's buy. हाँ. Why? आओ दिखाओ. It's blue. अबे नहीं. नहीं. नहीं दिखाओ. ये सीधा रखो हाथ अपना. ऐसे. हाँ जी. चल ऐसे रखो. ऐसे रखो. हाथ बंद करो. ऐसे ऐसे उंगलियां साथ में कंबाइन करो. क्या बनाया ये हमने? फिश. हमने और फिश बनी है. फिश. हमने और फिश बनी है. मम्मा दी ने और फिश बनी है. ये क्या बनाया वली ने? क्या बनाया वली ने? फिश. अंदर हम कर देंगे ब्लैक कलर. जी तो ये तो थी हमारी आज तक की वीडियो. उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी. तो मेरी वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना मत भूलिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.